हेलो दोस्तों, जय माता दी, राम राम। भाई आज तन्वी की तबीयत ख़राब हो रही है। तन्वी को बहुत खांसी हो रही है, तो आज हम डॉक्टर के लेके जाएंगे तन्वी को। तन्वी इधर देखो बेटे, डॉक्टर की जाओगे आप अब? हैं, तैयार होगे डॉक्टर के जाने के लिए ना? चलो अब हम डॉक्टर के यहाँ चलते हैं भाई। तन्वी तैयार हो चुकी है और हाँ बोल के जा रही, बता रही है। हेलो कैसे करते हैं बता दो आप। हेलो कैसे करते हैं बता दो। हेलो कैसे करते हैं तन्वी? हेलो, हेलो करके दिखाओ। इधर देखो, ये देखो भाई, बहुत खांसी हो रखी है तन्वी को। और तन्वी को हम डॉक्टर के लेके जाएंगे। और जो दिव्यांशी है वो तो स्कूल में गई है आज, तो आज ये अकेली है घर पे। इधर देखो, इधर देखो तन्वी, इधर देखो, इधर देखो, आजा फोन में देखो, फोन में चलो भाई, चलो। दे भाई, देखो कैम लगा ली तन्वी ने। देखो भाई तन्वी, तो देखो इधर। अब चलते हैं हम भाई, चलो दवाई लेने के लिए चलते हैं तन्वी डॉक्टर साहब के पास। हो जी डॉक्टर साहब, नमस्कार। डॉक्टर साहब, इसको बहुत खांसी हो रखी है, तो रात में सोते ही बहुत परेशान करती है। अभी एक ही दांत आया है, इधर दिखाओ। खांसी हो रखी बहुत। चेक कराओ बेटे, खांस के दिखाओ, खांस के दिखाओ, खांस के। ये छोटे बच्चे भी बहुत परेशान करते हैं। नहीं रोना मत, डॉक्टर साहब दवाई लिख रहे हैं अभी। हाँ क्या हुआ बेटे? हाँ हाँ बेटा, कहाँ पे आ गए आप? कहाँ पे आ गए तन्वी? कहाँ पे आ गए आप? डॉक्टर साहब के पास।